अलफिलाीम ये जो अलफिला मीम है ये हरूफ़ मत है इसको हरूफ मत कहा जाता है यह कुरान शरीफ़ के बाद सूरतों के शुरू में इबतदा में इस तरह के हरूफ मत आया है और इसका क्या माना है तो हकीकत में इसका जो माना है वो अल्लाह ताला ही जानता है और ये अल्लाह और रसूल सल्ला वसलम के दरमियान एक राज है जो कि अल्लाह ताली ने किसी बंदों को इसका इलम अदा नहीं किया इला ये कि अगर कोई ख़ास अल्लाह का बुजुर्ग बंदा हो और अल्लाह ताला उसको इन हरूफ़ मकत का माना और मतलब वाजह कर दिया हो वैसा इनका जो माना है ये किसी के सामने अल्लाह ताला ने खोल कर नहीं रखा है बहरहाल और इसके पीछे हमें पढ़ना भी नहीं चाहिए कि हरूफ मत का क्या माना है इस लिए किल्ला तला ने जिस चीज़ की वजात नहीं की है उस चीज़ के पीछे पढ़ना ये गुमराहि भी हो सकती है वह निकल किताबो लारई बफ़ी ये किताब लारई बफ़ी जिसमें कोई शक नहीं है अब देखिए कितनी बड़ी प्यारी बात है अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ के मुताबिक कहा है कि ये जो ये जो किताब है यानी कुरान शरीफ़ ये इसमें कोई शक शक नहीं है तो हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग इसमें शक करते हैं जिस तरह मुनाफी है कुफ़ार है और इसी तरह बुरहरीन है वो तो इस किताब में शक करते हैं तो उसका जवाब यह है दरहकीकत इस किताब में कोई शक नहीं है और जो शक है वो उनके अकलों की कमी की वजह से उनके अकल की नाकस राय की वजह से वो लोग शक करते हैं हकीकत में इस कुरान शरीफ में कोई शक नहीं है इसलिए अगर कोई ए, हिदायत के नीयत से और इसी तरह अगर कोई ए, इस नीत से कि मैं इस पर अमल करूँ कुरान शरीफ़ के मुताबिक मैं ज़िंदगी गुजारूँ उस नीयत से ख़ारिश नीयत से अगर कोई इस किताब को पढ़ना चाहे इस किताब में तहकीक करना चाहे गौर व फ़िक्र करना चाहे तो वो इस नतीजे में पहुँचेगा बेशक इस किताब में कोई शक की गुंजाइश नहीं है क्यों इसलिए कि ये अल्लाह ताला का कलाम है एक होता है इंसानों का कलाम और एक होती है इंसानों की किताब तो चूँकि इंसान का जो आलम होता है ये महदूद होता है और अल्लाह ताला का जो आलम है यह लामहदूद है लामहदूदम है अल्लाह ताला का जो आलम है ये लामहदूद है उसका कोई हद नहीं है और हमारा जो आलम है इसका हद होता है और उसमें शक की गुंजाइश भी होती है लेकिन जो अल्लाह ताला का इल्म है उसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं होती इसलिए कि वो कतई होता है और यकीनी होता है इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जो किताब है इसमें कोई शक नहीं है लिहाज़ा अगर कोई हिदायत हासिल करना चाहे तो वो इस किताब से हिदायत हासिल कर सकता है अगर अल्लाह तौर फरमाया मुत्तकीन के परहेजगारों के लिए हिदायत है अब यहाँ एक सवाल होता है कि जब इस किताब ये जो किताब है इसमें तो हिदायत मुसलमानों के लिए है मुमिनीन के लिए है परहेजगारों के लिए है तो इसमें काफिर बेकसूर हो गई क्योंकि अल्लाह ताली ने फरमाया ये जो किताब है ये मुसलमानों के लिए है काफिलों के लिए नहीं दोस्त का जवाब यह है कि ये जो किताब है ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि ये काफिलों के लिए है ईसाइयों के लिए भी है यहूदियों के लिए भी है दुनिया में जितने भी मुसलमान हैं जितने भी इंसान हैं चाहे वह काफिल हो या मुमिन हो तमाम इंसानों के लिए ये क्या है ये किताब हिदायत का ज़रिया है लेकिन इस किताब से चूँकि हिदायत मुसलमान ही हासिल करते हैं इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जो किताब है ये मुत्तकीन के लिए हिदायत का जरिया है तो हिदायत का ज़रिया तो सब के लिए है लेकिन चूंकि इससे इस्तः मुसलमान ही करते हैं फायदा मुसलमान ही हासिल करते हैं इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया ममिन और परहेजगारों के लिए ये हिदायत है अब मुतकीन किसे कहते हैं परहेजगार कौन लोग होते हैं परहेजगार वो लोग होते हैं जो अल्लाह ताला से डरते हैं और अल्लाह ताला की ज़ात पर रसूल्लाह की जात पर और योम आखिरत पर ईमान रखते हैं और अल्लाह ताला से डरते हुए ज़िंदगी गुजारते हैं इसको मुतकीन कहा जाता है तो ये जो किताब है ये मुतकीन के लिए परहेजगारों के लिए हिदायत है अब वो हिदायत वाले मुतकीन कौन है परहेजगार लोग कौन है अल्लाह ताला आगे बयान फ़रमा रहे हैं अल्लवी यु मिन बिलगैब ये मुतकीन वो लोग हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं अब यहाँ देखिए अल्लाह ताला ने यहाँ जो फरमाया कि ये ये अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया ये अलदीना यु मिन बिल गैबी बिल गैबी अलदीन युमू जो फरमाया है तो देखिए कि ये जो किताब है इसमें कोई शक नहीं है और ये मतखिन परहेजगारों के लिए हिदायत का ज़रिया है अब मतखिन कौन है जो लोग गैब पर ईमान रखते हैं अब गैब से मुराद क्या है गैब से मुराद वह है जो चीज़ें हमने नहीं देखी है बिन देखे चीज़ों पर ईमान रखना बिन देखे चीज़ों पर ईमान रखना अब यहाँ एक सवाल ये होता है कि बिन देखे चीज़ों पर ईमान रखना ये तो ईमान लाना ये तो मुश्किल काम है ये तो हो ही नहीं सकता कि एक चीज़ हमने देखी नहीं तो उसको हम माने कैसे उसके लिए अल्लाह ताला ने क्या किया ने उसके लिए किताब को नाजिल किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो भेजा है और अरबों खरबों दलाइल अल्लाह ताला ने आपा आलम में फैला दिया है चाँद सूरज, चा और सितारे स्यारे दरिया समंदर पहाड़ दरत और इंसानों को अल्लाह ताली ने पैदा कियावानों को अल्लाह ताली ने पैदा किया चाँद का नज़ाम चल रहा है सूरज का निज़ाम चल रहा है तो इस तरह जो ये जो पूरी कायत का निज़ाम एक आदल के साथ आतदार के साथ एक इंतज़ाम के साथ जो कायनात का निज़ाम चल रहा है इसको देख कर पता चलता है कि इस कायनात को पैदा करने वाला कोई है तो अल्लाह ताली ने दलाइल के अंबार लगा दिए हैं इसलिए कोई ये एतराज भी नहीं कर सकता अब यह की पहली सिफत है कि वह गैब पर ईमान रखते हैं वो यकीम न और क्या करते हैं नमाज क़ायम करते हैं ये मुसलमानों के मुमिन की, की परहेजगारों की दूसरी सिफत है उम्मा रजक ना हूँ और अल्लाह तला फरमाते हैं कि उम्मा रजक ना हूँ जो रोज़े हमने उनको दी है युन फिकून खुन में से खर्च करते हैं यानी इंसान के पास रोजी है दौलत है माल है है तो वो क्या करते हैं कुछ कुछ अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं सारे खर्च नहीं करते इस आयत में अल्लाह ने फरमाया जो रोज़े हमने दिए है उनमें से खर्च करते हैं उनको खर्च नहीं करते उनमें से खर्च करते हैं जहाँ जरूरत हो मदरसे में हो यतीम बच्चों को हो गरीब हो मिसकीन हो मुसाफिर हो मुजाहिद हो तंगे दस्त हो औलाद हो माँ बाप हो वालिदैन हो और अपनी ज़ात पर भी खर्च करना ये भी सदक़ा है तो मुसलमान और परहेजगारों की ये एक सिफत है कि अल्लाह ताला ने जो दौलत जो रोज़ी दी है उनमें से खर्च करते हैं वल लदीन बिमाजिला अब यहाँ एक बात नोट करने की है वो ये है कि यहाँ अल्लाह ताला एक और सिफत बयान कर रहे हैं खेमिन परहेजगार उनकी एक सिफत यह है वल लदीन युग मिनना बिमा जिला कि वो लोग जो ईमान लाते हैं बिमा जिला उस चीज़ पर जब की तरफ नाजिल की गई है यानी किताबल्ला पर शरीफ पर ईमान रखते हैं वमांजिला बिन कबिल और जो आपसे पहले नाजिल की गई है उन चीज़ों पर भी ईमान रखते हैं यानी कुरान शरीफ़ से पहले जो चीज़ें अल्ल ने ना नाजिल की है तौरात है ज़बूर है इंजील है तो उन किताबों पर भी परहेज़गार लोग ईमान रखते हैं और जो चीज़ आपकी तरफ नाजिल की गई है यानी ये जो कुरान शरीफ है इस पर भी ईमान रखते हैं इसका मतलब ये है कि इस किताब के बाद कोई किताब नहीं आएगी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा अगर आप सलाम के बाद कोई नबी का आना होता चाहे वो जिस अंदाज़ का भी हो जिस तरह का भी हो तो अल्लाह ताला ज़रूर उसको यहाँ बयान फ़रमाते कि मुसलमान ममिन और परहेजगार लोग वो है जो आप पर ईमान रखते हैं और आपके बाद जो नबी आएगा उस पर भी ईमान रखते इस तरह फरमाते लेकिन चूँकि आप सल्ह वसलम के बाद कोई नबी नहीं आएगा कोई किताब नहीं आएगी इसलिए अल्लाह ताली ने फरमाया कि जो चीज़ आपकी तरफ़ नाजिल की गई है कुरान शरीफ़ उस पर ईमान रखते हैं और जो आपसे पहले नाजिल की गई है दौरा जबूर इंजिन उस पर ईमान लाते हैं ईमान रखते हैं तो इससे पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नया नबी नहीं आएगा किसी सूरत में भी नहीं आएगा वो विल आखिरत हम यौकिन और एक सिफत यह है कि वो आखिरत के दिन पर यकीन रखते हैं आखिरत के दिन पर यकीन रखते हैं ये मुसलमान ममिन और परहेजगार लोगों की सिफत है जब ये सफात परहेजगार लोगों की है तो अब उसका अंजाम क्या होगा उसका नतीजा क्या होगा उसका उसको सिला क्या मिलेगा अल्लाह ताला ने फरमाया काला रबीम के ये वो लोग हैं जो कि उनकी रब की तरफ से हिदायत पर है के जो लोग अल्लाह ताला के ज़ात पर ईमान रखते हैं रिसालत पर ईमान रखते हैं योम आखिरत पर ईमान रखते हैं और कुछ कुछ अपने माल और दौलत से खर्च करते हैं इस तरह के जो लोग हैं ये अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत पर है इसमें कोई शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है वह मुफ्लिहून आज लोग कामयाबी को ढूंढते हैं कि कामयाबी कहाँ है और लोग मिसालें पेश करते हैं कि फ़लां किस तरह कामयाब हो गया बड़े लोगों की मिसाल पेश करते हैं कि वो लोग कामयाब हो गए कुरान किस को कामयाब कह रहे हैं ये किताब इन लोगों के बारे में ये कह रही है कि यही लोग कामयाब है तो देखिए जो लोग अच्छे काम करते हैं खर्च करते हैं अल्लाह ताला की जात पर ईमान रखते हैं आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं और रसूल अलैहि वसल्लम की ज़ात पर ईमान रखते हैं खतम नबूवत पर ईमान रखते हैं तो इस तरह के लोगों के बारे में कुरान शरीफ कहता है व उलामफलक़ुन यही लोग कामयाब है तो इससे पता चला कि असल कामयाबी मालो दौलत कमाना नहीं है बैंक बैलेंस बनाना नहीं है बड़ी बड़ी गाड़ियाँ जिनके पास हो वो लोग कामयाब नहीं है जिनके पास दौलत हो और जिनके पास औलाद ज़्यादा हो जिनके पास फ़ुत हो ताकत हो इसलह हो साज सामान हो और टेक्नोलॉजी हो तो वो लोग कामयाब नहीं है बल्कि कामयाब वो लो लोग हैं जिसके मतलब कुरान शरीफ गवाही देता है तो ये आज का पहला हमारा कुछ मुसलमानों की सिफात के बारे में ये था उम्मीद है आप लोगों को ये दरस समझ में आ गया होगा इनशाला उसके बाद हम पढ़ेंगे मुनिन के बारे में और कुफ़ार के बारे में यहाँ तो ममिन के बारे में अल्लाह ताला ने तस्करा किया है उसके बाद काफिरों का तस्करा आएगा और उसके बाद फिर मुनिदीन का तस्करा आएगा तो हम वहाँ देखेंगे मुनाफिक किस को कहते हैं और काफिर किस को कहते हैं और उनका आज़ा, उनका अंजाम क्या होगा वह हम इंशाल्लाह शह तरतीब से ये हम पढ़ेंगे तो चूँकि ये एक इस्लामिक चैनल है इसलिए आप आपरा से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए और इस वीडियो को दूसरे दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर कीजिए यूट्यूब के अंदर फेसबुक के अंदर टिक के अंदर आपने देखा होगा मुख्तिक किस्म के वीडियोज़ लोग बनाते हैं उससे लुत्फ़ंदोज़ होते हैं तो क्यों ना हम एक इस्लामी चैनक चैनल को लेकर हम भी लुत्फ़ंदोज़ हो रब हमसे क्या कहता है रब हमसे क्या फरमाइश करता है रब हमसे क्या कहता है और हमें किस तरह दुनिया में जिंदगी गुजारनी है वो हमें समझ में आ जाइए हमें पता चल जाइए इस्लामी तलीमत हम हासिल करें भले थोड़ा थोड़ा क्यों ना हो इसलिए आप हजरा से दोबारा रिक्वेस्ट है कि इस्लामिक चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए